मोंटेर एलसी किड मोन्टेलुकास्ट सोडियम एंड लेवोसिट्रोजिन हाइड्रोक्लोराइड सिरप ये किस बीमारी में काम आती है? एलर्जी जैसे रनी नोज़, नाक का बहना, स्नीजिंग, छींके आना या खांसी होना। जैसे हमारे थ्रोट यानी गले में किसी तरीके का एलर्जिक इन्फेक्शन हो, उसमें भी इसका यूज़ करते हैं। बिकॉज दिस इज़ अ एंटी एलर्जिक सिरप। तो इसको हम ऐसे केसेस में यूज़ करते हैं जो हमें पेशेंट में दिखता है कि इसको एलर्जिक इन्फेक्शन हो गया है, जैसे खांसी, जुकाम, नाक का बहना, छींके आना बार बार। इन चीज़ों में हम इसको यूज़ करते हैं। बात करें इसके डोज के बारे में, तो वो एज के अकॉर्डिंग, पेशेंट के अकॉर्डिंग हम जो हमारे डॉक्टर होते हैं वो उसको डिसाइड करते हैं। तो हमें सभी दवाइयाँ अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके लेनी चाहिए, ना कि खुद से यूज़ करनी चाहिए। तो आज की वीडियो का टॉपिक सिर्फ यही था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।